सो रिसेंटली प्ले हैज़ लॉन्च देयर न्यू ब्लूटूथ हेडसेट्स एंड ये वर्ल्ड के फर्स्ट AI ब्लूटूथ हेडसेट्स हैं। एंड आज करेंगे हम इसकी अनबॉक्सिंग एंड बताऊंगा मेरा फर्स्ट इंप्रेशन इस ब्लूटूथ हेडफोन्स के ऊपर क्या था। सो हे गाइस, दिस इज दीपांशु एंड यू आर वाचिंग अनबॉक्स टेक्नोलॉजी। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सो यहाँ पे सबसे पहले हम बॉक्स का फिजिकल ओवरव्यू ले लेते हैं। सामने की साइड आपको प्ले की ब्रांडिंग मिल जाती है, प्ले गो BH70 लिखा हुआ मिल जाता है, AI हेडसेट लिखा है एंड यहाँ पे आपको इसके हेडफोन्स की इमेज दिख जाती है। एंड यहाँ पे और भी काफ़ी सारी स्पेसिफिकेशन लिखी है इसकी, जैसे कि हाइब्रिड ANC इंटेलिजेंट हेयरिंग ऑप्टिमाइजेशन, ब्लूटूथ 5.0 माइक्रोफोन विद CVC, ट्रांसपेरेंसी मोड, ऑटो प्ले एंड पॉज, स्मार्ट टच एंड टॉक एंड ऐप कंट्रोल। सो पीछे की साइड और स्पेसिफिकेशन लिखी है, इफ़ यू वांट टू रीड आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हो, जैसे कि 1000 mAh की बैटरी है, C टाइप चार्जिंग पोर्ट है एंड 40 mm के ड्राइवर्स हैं। तो अब कर लेते हैं इसको हम अनबॉक्स एंड देखते हैं हमें बॉक्स के अंदर क्या क्या देखने को मिलता है। बॉक्स को ओपन करते ही हमें यहाँ पे इसका कैरिंग केस मिल जाता है, इसको रखते हैं अभी साइड में। एंड यहाँ पे आपको थोड़े पेपर वर्क्स मिल जाते हैं, जैसे कि वारंटी कार्ड एंड यूज़र मैनुअल गाइड, एंड इसको रखते हैं अभी साइड में। एंड आते हैं अपने मेन यूनिट पे, जो कि है हमारे हेडफोन्स। केस की क्वालिटी है वो मुझे काफ़ी बढ़िया लगी एंड कोई भी बैठ जाएगा ना इसके ऊपर तो कुछ होने नहीं वाला आपके हेडफोन्स को, अगर वो आपके केस के अंदर है तो। एंड यहाँ पे आपको केस को खोलते ही आपको इसकी जो चार्जिंग केबल है वो मिल जाती है, जो कि USB to C टाइप वाली है एंड C टाइप चार्जिंग पोर्ट है इसके अंदर, जो कि काफ़ी बढ़िया चीज़ लगी मुझे। एंड यहाँ पे मिल जाते हैं आपको ये प्ले BH70 एंड यार काफ़ी प्रीमियम बिल्ड है इनकी, मुझे मतलब जो आपकी जो हैंड फील होती है ना वो काफ़ी बढ़िया है, लुक्स में भी काफ़ी प्रीमियम लगते हैं ये। एंड अगर मैं इसकी बात करूँ कुशन्स की, कंफर्टेबिलिटी की भी, तो वो भी एक नंबर है भाई। इसका कुशन आपको काफ़ी कंफर्टेबल भी रखता है। यहाँ पे आप देख सकते हो 40 mm के ड्राइवर्स मिल जाते हैं विद अंदर आपको एक छोटा सेंसर दिख रहा होगा, उसी के थ्रू इसका प्ले एंड पॉज होता है म्यूज़िक का। एंड इसके फीचर्स मैं आपको बता दूंगा अभी। एंड यहाँ पे आपको लेफ्ट एंड राइट का इंडिकेशन भी दिख जाता है, कौन सी साइड राइट है कौन सी साइड लेफ्ट है। एंड यहाँ पे इसके बटन्स मिल जाते हैं, जैसे कि प्ले एंड पॉज, वॉल्यूम इंक्रीज एंड डिक्रीज, C टाइप चार्जिंग पोर्ट एंड पावर ऑन एंड ऑफ एंड ANC का बटन, जिससे ट्रांसपेरेंसी आप ऑन एंड ऑफ कर सकते हो। एंड अगर मैं बात करूँ इसकी साउंड क्वालिटी की, तो मैंने इसको यार कम से कम 10 से 15 मिनट ही यूज़ किया है एंड इतने टाइम पे मैं एक फुल रिव्यू नहीं दे सकता, तो मैंने जितना भी यूज़ किया मैं उस हिसाब से बता रहा हूँ ये। एंड अगर मेरे पास आता है ये रिव्यू के लिए तो मैं ज़रूर इसकी एक फुल वीडियो बनाऊँगा, फुल रिव्यू वीडियो बनाऊँगा। सो स्टे ट्यून्ड विद दैट, अगर आएगा तो मैं ज़रूर डालूंगा। इसी चैनल पर सब्सक्राइब कर देना। एंड साउंड क्वालिटी की बात करूँ तो इतनी ज़्यादा खास नहीं लगी मुझे। इफ़ यू आर अ बेस लवर तो ये आपके लिए नहीं है, क्योंकि इसमें मुझे बेस ज़्यादा खास नहीं लगा। बट वो जो ट्रांसपेरेंसी मोड है, एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन, वो काफ़ी सही लगी मुझे इसमें। एंड ट्रांसपेरेंसी मोड भी काफ़ी सही काम कर जाता है। मतलब अगर आप बाहर हो, आपकी कोई अनाउंसमेंट भी सुननी है, जैसे आप ट्रेन में हो या एयरपोर्ट पे हो, तो वो चीज़ आपके काफ़ी काम में आने वाली है। एंड या इसके प्राइस एंड अवेलेबिलिटी की बात करूँ तो ये अप्रॉक्स 15,000 के अराउंड आपको अवेलेबल हो जाते हैं। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में बेस्ट बाय लिंक दिया है, आप वहाँ से जाकर परचेज़ कर सकते हो। उसी लिंक से परचेज़ करोगे तो चैनल को भी थोड़ी हेल्प हो जाएगी। एंड या ख़त्म करते हैं इस वीडियो को। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करना एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना अनबॉक्स टेक्नोलॉजी। एंड मेरी रिसेंट वीडियो दिख रही होगी आपको स्क्रीन पर, उस पर जाके आप क्लिक करके देख लो। एंड मुझे इंस्टाग्राम पर जाके फॉलो कर दो, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। इंस्टाग्राम पर ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ। सो हियर दीपांशु साइनिंग ऑफ। थैंक यू।